हेलो एवरीबॉडी, लेट्स डू अ शॉपिंग हॉल। मुझे ये सारी चीज़ें काफ़ी टाइम से ऑर्डर करनी थी, सो आई हैव फाइनली गॉट देम। फर्स्ट ऑफ ऑल ये है कॉफ़ी जार, जो कि मुझे काफ़ी टाइम से लेना था और ये काफ़ी अच्छा है। सिंस आई एम अ कॉफ़ी लवर, अब कॉफ़ी जार ऑर्डर किया है तो एक नया कॉफ़ी बीटर भी ऑर्डर करना बनता है। इससे पहले मैं सिर्फ हाथ से बीट कर रही थी और या फिर वो 350 वाला सस्ता सा जो कॉफ़ी बीटर होता है ना, बेकार सा, वो था। लेकिन अब मैंने ये ऑर्डर कर लिया है, इसके साथ मिल्क फ्रॉदर भी है और 30 सेकेंड में कॉफ़ी बहुत मज़े की फ्रॉदी कॉफ़ी बीट हो जाती है इससे। तो रिसेंटली मेरे ब्रेसेस लगे हैं और मुझे एक अच्छे वाटर फ्लॉस की तलाश थी, तो मैंने ये वाटर फ्लॉस ऑर्डर करा है इनकी वेबसाइट से और ये काफ़ी अच्छा है, टोटली वर्थ इट है। और लास्ट में ये 2 मज़ीद ग्लास जार जो कि मैंने अपनी कज़न को गिफ्ट करे हैं और ये भी काफ़ी अच्छे हैं। सो दैट्स ऑल, बाय बाय।